दोस्तों ये दोनों बैक बेंचर इस आदमी को सुपारी देते हैं ताकि ये इनके टीचर को मार डाले, क्योंकि वो अक्सर इनकी गर्लफ्रेंड के सामने इन्हें पनिशमेंट दिया करता था। ये लोग उस टीचर को मारने के लिए उसका रास्ते पर इंतजार करते हैं और जैसे ही वो टीचर इन्हें दिखता है तो ये बच्चे इस आदमी को बता देते हैं। ये लोडू पूरी तैयारी में इस टीचर को मारने के लिए खड़ा होता है, लेकिन तभी ये बच्चा इन्हें देख लेता है। अब ये बच्चा किसे फोन मिला रहा है और क्या ये चूतिया इस टीचर को मार डालेगा? लेकिन इन दोनों बच्चों ने ऐसा क्या देख लिया जिसे देखकर ये इतना हैरान हो गए? पर ये सब जानने से पहले दोस्तों ऐसी मजेदार वीडियोस के लिए इस चैनल को कर दो सब्सक्राइब और वीडियो को कर दो प्यारा सा लाइक। ये आदमी जैसे इस टीचर को मारने के लिए आगे बढ़ता है तो सामने पुलिस को खड़ा देखकर इन सब की शक्लों के रंग उड़ जाते हैं। इस बच्चे ने अपने टीचर को बचाने के लिए पुलिस को बुला लिया था और इन सबको पुलिस पकड़कर ले जाती है। आज इस बच्चे ने अपने टीचर की जान बचा ली। उन बैक बेंचर्स के लिए अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।